कुछ भाई बहन समझते हैं कि सर्दी जुकाम सर्दियों की बीमारी है, और ये सच भी है। सर्दी जुकाम होना सर्दियों की में कॉमन सी बीमारी है। सर्दी जुकाम खांसी होना गर्मियों में भी नई बात नहीं है। गर्मी में भी खूब सर्दी जुकाम हो रहा है। कई बार तो नाक से पीला गाढ़ा चिपचिपा सा मल बार बार नाक से भी आता है। इसलिए गर्मी में सर्दी जुकाम और खांसी से परेशान होना आम बात है। तो आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि गर्मी में सर्दी जुकाम क्यों होता है और इसका घरेलू उपचार क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्ष्मण सिंह आनंद। आपका आनंद हेल्थ केयर चैनल में आपका स्वागत है। गर्मी या बारिश में सबसे ज़्यादा सर्दी जुकाम से परेशानी होती है। ऐसा इसलिए होता है कि ठंडा गर्म होने की वजह से इस मौसम में सर्दी जुकाम होते देर नहीं लगती, क्योंकि बारिश के मौसम में आप भीग जाते हैं तो ऐसा होना नई बात भी नहीं है। दूसरा कारण, एकदम तेज धूप से बाहर से आप आए हैं, शरीर पर पसीना भी आया हुआ है और आते ही पानी पी लिया तो सर्दी या सर्दी जुकाम होना निश्चित है, क्योंकि आपका शरीर गर्म था, ठंडा पानी पी लिया, ऐसे में सर्द गर्म हो जाता है। पानी आपके शरीर का तापमान तेजी से कम करेगा, जो शरीर बर्दाश्त नहीं कर पाता और शरीर ठंडा हो जाता है। इसलिए बाहर से गर्मी में आप आए हैं तो 10 से 15 मिनट अपने शरीर का तापमान नॉर्मल होने दें। फिर थोड़ा पानी माथे पर लगाते हुए पानी धीरे धीरे पी सकते हैं। तीसरा कारण है, गर्मी में आप बाहर से आए और एकदम से कूलर या एसी के नीचे चले गए तो ऐसे में सर्दी जुकाम होना निश्चित है। इसलिए सावधानी ही आपकी सुरक्षा है, क्योंकि आपका शरीर गर्म होता है और आप एकदम से या तो ठंडा पानी पी लेते हैं या कूलर फ्रिज के नीचे चले जाते हैं या बारिश में भीग जाते हैं तो आपका शरीर गर्म होता है, और एकदम से शरीर गर्म आपका ठंडा होने पर शरीर बर्दाश्त नहीं कर पाता, इसलिए आपको सर्द गर्म हो जाती है। तो आइए अब हम जानते हैं घरेलू उपचार के बारे में। शहद और अदरक का रस। जुकाम ऐसी समस्या है कि कई बार हफ्तों में जाकर ठीक होती है। कई बार जुकाम में भूख भी नहीं लगती, शरीर में टूटन सी भी महसूस होती है। इसलिए तुरंत लाभ के लिए अदरक का रस एक छोटा चम्मच हल्का गर्म करके शहद मिलाकर लेना चाहिए, जिससे तुरंत आराम मिलेगा। आप भाप भी ले सकते हैं। सर्दी जुकाम में अब भाप भी कारगर उपाय है। भाप अपने चेहरे पर लें और टॉवल से ढक लें। तुलसी और अदरक की चाय। सर्दी जुकाम में गर्म तासीर वाली चीज़ें लेनी चाहिए। तुलसी अदरक को उबाल कर पीने से जुकाम में अच्छा आराम मिलता है। लौंग और शहद। एक लौंग को पीसकर शहद मिलाकर 2-3 बार चाटने से जुकाम भाग जाता है। काली मिर्च और देसी घी। काली मिर्च को बारीक पीसकर पिसी हुई बराबर मात्रा में धागे वाली मिश्री मिलाकर थोड़ा ज़रूरत के अनुसार देसी घी मिलाकर जंगली बेर के बराबर गोलियां बना लें और दिन में 3 बार जीभ पर रख सकते हैं। जुकाम सर्दी जुकाम खांसी तुरंत ठीक होगा। साथ ही पुरानी से पुरानी सूखी या मलगम वाली खांसी भी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगी। शर्त यह है कि आप ऊपर से ठंडा पानी या कोई ठंडी चीज ना खाएं। 1 घंटे तक कुछ नहीं लेना। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने का कष्ट करें। नमस्कार, धन्यवाद।